ये बुलेट ट्रेन किंगफिशर बर्ड से बनी है। द हिडन वाई को सब्सक्राइब करके समझिए कि ये नेचर से कैसे इंस्पायर है। जापान की बुलेट ट्रेन पहले इतनी स्मूथ नहीं थी। जब ये टनल से बाहर आती थी तो एक लाउड बूम साउंड क्रिएट होता था। प्रॉब्लम स्पीड नहीं थी, प्रॉब्लम एयर प्रेशर थी। ट्रेन जब टनल से निकलती थी तो हवा सडनली कंप्रेस होकर शॉक वेव क्रिएट करती थी। इंजीनियर्स ने सोल्यूशन नेचर से लिया। उन्होंने ऑब्जर्व किया एक बर्ड, किंगफिशर। ये बर्ड पानी में डाइव करता है बिना स्प्लैश के। उसका बीक इतना एरोडायनामिक होता है कि वो मीडियम चेंज करते हुए भी डिस्टर्बेंस क्रिएट नहीं करता। इंजीनियर्स ने सेम डिजाइन बुलेट ट्रेन के नोज में अप्लाई किया। रिजल्ट, कम नॉइज, बेटर स्पीड और ज्यादा एफिशिएंट ट्रेन। इस अप्रोच को कहते हैं बायोमिमिक्री, जब हम नेचर से सीखकर टेक्नोलॉजी बनाते हैं। कमेंट करके बताइए और क्या ऐसे एग्जांपल्स हैं जहां नेचर से इंस्पायर्ड सॉल्यूशंस यूज किए गए हों।